किसान भाइयों, मैं विश्वकर्मा ट्रैक्टर कुबोटा ट्रैक्टर की ओर से आज किसान भाइयों को सर्विस के बारे में जानकारी दी जाती है कि आगे वाले सीजन जो आने वाली है इसमें थ्रेशरिंग वगैरह में जो ट्रैक्टर चलते हैं उनके अंदर क्या रखरखाव करना है, कंपनी की वारंटी, कंपनी की सर्विस, इसके बारे में पूरी जानकारी दी जाएगी। आज हमारे पास एक ट्रैक्टर है ME 4501। सबसे पहले कंटिन्यूसली जो ट्रैक्टर की सर्विस रहती है वो एयर क्लीनर की रहती है। हर 20 घंटे पे इसको सर्विस करना चाहिए। इसको जैसे आप बोनट खोलोगे तो कुबोटा में सबसे बड़ी विशेषता ये है कि आपको एयर क्लीनर, कूलेंट का सिस्टम और बैटरी के वाटर लेवल ये तीनों एक साथ चेक हो जाते हैं। इसके अलावा रेडिएटर की जाली, इसको भी आप कंटिन्यू क्लीन कर सकते हो। और मैं किसान भाइयों को ये रेडिएटर की जाली के बारे में बताना चाहता हूँ कि जो कोई भी किसान अभी थ्रेसर में ट्रैक्टर चलाएंगे तो सबसे पहले उनको ये जानकारी जाती है कि ये जाली है वो थ्रेसर आपका चालू होने से पहले इसको यहाँ से हटा दें, ठीक है। और थ्रेसर की सीजन को खत्म होने के बाद इसको लगाए। कृपया करके थ्रेसर की सीजन में इस जाली का उपयोग ना करें, क्योंकि ये जाली कंपनी ने बहुत बारीक दी हुई है। इससे छोटा कसर फंस जाएगा और ट्रैक्टर गर्म होने की समस्या आ जाएगी। इसमें कूलेंट का जो लेवल दिया जाता है, इसमें एक फ्यूल दिया जाता है, एक लो दिया जाता है। इसमें एक मार्क किया जाता है फ्यूल के छोर से नीचे, वहीं तक इसका कूलेंट रखना है। और इसमें जो अपने एयर क्लीनर की सर्विस है वो खोलने के लिए सबसे पहले ये जो येलो कलर का पीले कलर का लॉक है इसको बाहर खींचना है और इसको घड़ी की उल्टी दिशा, यहाँ पर लिखा हुआ है बाकायदा कि लॉक को खोलना है और लॉक को बंद करना है। यदि आपको एयर क्लीनर खोलना है तो इसको ऐसे घुमाना है और इसको घुमा करके इसको ऐसे रखना है। और सबसे पहले ये प्राइमरी फिल्टर है, इसको बाहर निकालना है। इस फिल्टर को कभी बाहर नहीं निकालना है। इसको अच्छे से हाथ से पटक के या फिर हवा से अंदर से हवा मारनी है और बाहर की तरफ साफ करनी है। हवा यदि आपको मिल जाए तो अच्छी बात है, नहीं तो इसको जोरदार पटक के आप साफ कर सकते हो। फिर इसको अच्छे तरह से साफ करके इसको लगा सकते हो। कंपनी की जो सर्विस है वो फर्स्ट सर्विस होती है, वो 50 घंटे पे होती है और 50 से 100 घंटे के बीच में होनी चाहिए। कंपनी 50 घंटे की रिक्वायरमेंट करती है, बट 50 से 100 घंटे के बाद एक सर्विस होनी चाहिए। कंपनी 5 साल की इसमें वारंटी भी देती है, सुपर वारंटी देती है, जिसके अंदर 12 महीने में के अंदर ये बैटरी, ऑल्टरनेटर, सेल अप, कुछ ऐसे सिस्टम है जो 12 महीने के अंदर कवर होते हैं। और 5 साल की वारंटी के अंदर आगे वाला पावर स्टीयरिंग, इंजन, गियर, क्लच इसके अंदर नहीं आता है। ब्रेकिंग सिस्टम और लिफ्ट का है, ये 5 ईयर्स के अंदर वारंटी आती है। इसके अलावा इसकी पहली सर्विस 50 घंटे पे और दूसरी सर्विस जो होती है वो 250 पे होती है। और इसके बाद हर 250 पे सर्विस होती है।